प्रेशर है, ठीक है। यहाँ पर दोनों जगह सड़कों पे प्रेशर ऑलमोस्ट बराबर है, ठीक है। अभी न्यूट्रल दिखा है यहाँ, ठीक है। यहाँ न्यूट्रल है पूरा, देखो पूरा लोड दे दिया है। वहाँ पर भी देखो दोनों साइड प्रेशर बराबर है, अभी ये भी लाइन प्रेशर बराबर है, पूरी तरह से न्यूट्रल है। अब हम इस पर धीरे धीरे करंट बढ़ाएंगे, फिर देखेंगे इसका फ्लो कहाँ तक जा रहा है। बढ़ाओ धीरे धीरे करंट। अभी है 40 पे है ना, 40 हो गया पूरा। बढ़ाओ 40, ये करंट बढ़ाते जा रहा है अभी 50 से 74, 85 पे, ठीक है। 84 पे कितना फ्लो आ रहा है, ठीक है। 84 मिली एम्पियर सप्लाई दी गई है इस पे अभी, ठीक है। इतना भी लोड है, थोड़ा होगा 90, 90, मैक्सिमम 242 जा रहा है, ठीक है। 240 40 में जा रहा है, ठीक है। हमने 84 तक दिया है उसमें करंट, 0 से 84 मिली एम्प्स तक में करंट दिया है, तो यहाँ तक फ्लो आया अभी 240 है। अब हम इसका फ्लो कम करके इस पर लोड देंगे। इसका फ्लो कम करो, रुक जाओ एक मिनट। ठीक है, अब फ्लो कम करेंगे, फ्लो कम करके इस पर लोड देंगे। हमने करंट की सप्लाई कम कर दी है, इसलिए करंट की सप्लाई कम कर दी है, उसका फ्लो भी इतना आ गया 98, इतना आ गया है। जब हम इसको भी लोड देंगे पूरा, थोड़ा थोड़ा इतना करके हम इस पर हमने इसका करंट की सप्लाई कम कर दी है, क्योंकि ज़्यादा अगर फ्लो पे करेंगे तो मशीन इंजन बैठने लगेगा, इसलिए हमने कम कर दिया। अब 70 LPM फ्लो है, अब इस पर हम लोड देंगे पूरा। दूसरी डायरेक्शन में इसको हम टेस्ट कर रहे हैं। हमने एक डायरेक्शन में टेस्ट कर लिया है इसको, ठीक है। हम दूसरी डायरेक्शन में करेंगे इसका प्रेशर। चलो धीरे धीरे बढ़ाते जाना। अभी हम सप्लाई दे दी है इसमें 84 तक, 84 मिली एम्स तक सप्लाई दिए। अभी फ्लो आ रहा है 243 LPM, ठीक है। अब इसका हम फ्लो कम करके उस पर लोड देंगे। फ्लो कम करो, हम करंट की सप्लाई कम कर देंगे, इससे फ्लो कम हो जाएगा, फिर हम उस पर लोड देंगे। बस थोड़ा
कम कर दिया, हम इस पर लोड देंगे पूरा जहाँ रुके। हम लास्ट में दोनों साइड हमने लोड दे दिया है, दोनों साइड का फ्लो प्रोफाइल चेक कर लिया है। हमने मैक्सिमम करंट 84 मिलीएम्स तक दिया है, जिसमें 243 एलपीएम इसका फ्लो आया है। अब हमने दोनों तरफ लोड भी दिया है। हम दोबारा इसका न्यूट्रल दिखा दे रहे हैं। देखो न्यूट्रल है, तो इसका प्रॉपर तरह से न्यूट्रल है। ये भी लाइन में प्रेशर बराबर है, ठीक है।